क्या आप भी पुरानी खांसी और पुराने अस्थमे से तंग आ चुके हैं और इलाज करा करा के आप थक चुके हैं? तो एक बार ये हमारा नुस्खा ज़रूर अपनाएं, आपको पहले दिन से फ़र्क महसूस होगा। तो मैं बात करने जा रहा हूँ बसाका के बारे में। बसाका जो कि अस्थमा और खांसी के लिए रामबाण है। बसाका को अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, जय हिंद दोस्तों। मैं शम्स आपसे मुखातिब हूँ। यूट्यूब चैनल होम आयुर्वेद एंड फन में आपका स्वागत है। दोस्तों, बसाका को अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। जैसे कि आयुर्वेद में इसको बसाका बासिका बोलते हैं, यूनानी में आरुसा बोला जाता है, इसको संस्कृत में बारिशा अतः रुष्का बोलते हैं, और इंग्लिश में इसको मालाबार नट के नाम से जाना जाता है। अलग अलग जगहों पर इसके अलग अलग नाम हैं। तो औषधि गुणों से भरपूर ये पौधा, जिसको हिंदी में आरूसा और अडूसा के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, ये एक वाहिद ऐसा पौधा है जो कि तीनों दोषों को कंट्रोल करता है, वात पित्त कफ। बहुत कम पौधे हैं ऐसे औषधि पौधे जो कि इन तीनों चीज़ों को कंट्रोल करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा अस्थमे और खांसी का इलाज, लेकिन मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा। ये और भी बहुत चीज़ों पर बसाका का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, सबसे उत्तम औषधि मेरी नज़र में कोई है तो ये है बसाका। हमारे यहाँ बहुत होती है, जिसको हम ब्रैंक या बसूटी के नाम से जानते हैं। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कफ कोल्ड ब्रोंकाइटिस और अस्थमा का ट्रीटमेंट आप फ्री में घर में कर सकते हैं। ये बेहतरीन औषधि है। आयुर्वेद में जितनी भी खांसी की दवाएँ हैं, बसाका के बगैर वो बनती नहीं है, उसमें बसाका डाली होती है। तो दोस्तों, हम तो रहते ही बसाका के जंगल में हैं, तो आप लोग नुस्खा देखें, वीडियो पूरा देखें और नुस्खा नोट करें। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। चाहे आपकी लंग्स से खून भी निकलता हो, बसाका का इस्तेमाल करने से वो भी ठीक हो जाता है। टीबी वालों को जितनी मर्जी खांसी हो, टीबी वालों की खांसी हटती नहीं है। बसाका का इस्तेमाल करें अपनी दवाई के साथ, आपकी खांसी भी ठीक हो जाएगी। बसाका का पूरा पौधा इस्तेमाल किया जाता है, जैसे रूट्स, बार्क, लीव्स, फ्लावर्स। तो ये एक ऐसा पौधा है मेरी नज़र में। आयुर्वेद में बहुत कम पौधे हैं ऐसे जो कि सवाए मौत के हर बीमारी का इलाज है बसाका में। तो मैं बनाऊंगा वीडियो को 10, तो आप ज़रूर इसको देखते रहना। आज मैं अस्थमा के लिए आपको बता रहा हूँ। नुस्खा नोट करें। आप क्या करें, बसाका के पत्तों का 1 चम्मच या 5 ml जूस निकालें, उसमें आधा चम्मच जिंजर का जूस डालें और उसमें 1 चम्मच शहद डालें। सुबह शाम कुछ दिनों तक खाएँ। आपकी ये समस्या दमे की और खांसी की दूर हो जाएगी। दूसरा नुस्खा ये है, 7 पत्ते लें बसाका के और उसको पानी में बॉयल करें, और अच्छी तरह से जब वो काढ़ा बन जाए उसमें शहद मिलाकर आपको सुबह शाम इस्तेमाल करना है। ये अलग अलग नुस्खे मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि एक ही नुस्खा सबके लिए नहीं होता है। इसके अलावा आपको 1 चम्मच बसाका के पत्तों का जूस लेना है और उसमें शहद मिलाकर 3 टाइम आपको सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करना है। तो आप देखोगे कि पहली डोज से आपको खांसी और अस्थमे में कितना फ़र्क पड़ता है। दोस्तों, इसकी ज़्यादा डोज नहीं लेनी है, 1 या 2 ही चम्मच लेने हैं। ज़्यादा पीने से उल्टी हो सकती है, और जो हमारी माताएं बहनें प्रेग्नेंट हैं वो बसाका का इस्तेमाल ना करें। दोस्तों, ये एक ऐसी जड़ी बूटी है जो कि सबसे उत्तम मुझे आयुर्वेद में लगी, बहुत ही इफ़ेक्टिव है। दोस्तों, इसके अलावा आपको क्या करना है, बसाका के पत्तों का जूस निकालना है और आपको 1 चम्मच सुबह 1 शाम को आप पियो। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस और अस्थमा से आपको निजात मिल जाएगी, जितना भी होगा। ये अलग अलग नुस्खे मैं आपको बता रहा हूँ, आप इनमें से कोई भी नुस्खा कर सकते हैं। एक ठीक नहीं लगे तो दूसरा आप कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, कुछ पत्ते बसाखा के लें, उतने पत्ते गुड़हल के लें, इनको अच्छी तरह से कुट के इनकी पेस्ट बनाएं और 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को इस्तेमाल करें। ये भी अस्थमा और पुरानी खांसी और ब्रोंकाइटिस के लिए बहुत ही मुफीद है। दोस्तों, इसके अलावा आपको क्या करना है कि इसके पत्तों को लेकर जो साया में सुखा लें और उसका सिगरेट बनाएं, इसका स्मोक करें। बसाका के पत्तों का स्मोक करें, इससे आपके अस्थमे में बहुत ही फ़ायदा होगा और ब्रोंकाइटिस के लिए भी बहुत ही ये फ़ायदेमंद है। तो ये था आज का विषय। चैनल सब्सक्राइब करें और अगर अच्छा लगे तो दूसरों को भी भेजिए। फिर मिलते हैं नए विषय के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।